गुड मॉनिग फ्रेंज मेरीता सिंग एक बहुत ही जवर जस्ट प्रोड़क के बारे में आपको बताने वाली हूँ जो हम फीमेल के लिए बहुत ही जारा हमारी स्कीन के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा है और ऐसा नहीं है इसको फीमेली यूज करें इसको मेल भी यूज कर सकते हैं इसको लेडीज जैंस सब यूज कर सकते हैं दोनों की स्कीन के लिए बहुत ही ज्यादा जुरूरी है और मैं इस प्रोड़क के बारे में बताने से पहले मेरी आप सब चोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब् लिए जैंडे घ्लीज प्लेस्टोनल जो हमारी यंट कीम के लिए बहुत ही जादा बया है हमारी स्कीन को करता है इच्छा बनाने में और इसको कैसे करना है कब यूज करना है इसको डेमों करके दिखांगे और इसको मैं फ्रेंस अप्लिए सीदर अपने फेस पेपई रिप कर दिन में कुछ वार जुज कषेया है और कभ एपा स्पुल देख सकते ही और सकते हैं कीया है और इसकी हल्के हातों से मसाज करनी है मसाज भी प्रेंच हमें 4-5 मिनट करनी है सर्कुलरस लियर में करनी है कि आराम हरांग से एक तम प्यार से हल्के हातों से इस तरह से करना है ताकि हमारे स्कीन में जो छोड़ छोड़े छेद्र होते हैं उसके अंदर जो भी धूल, मिट्टी, डस्ट जो अंदर चला गया है वो अच्छी से रिमूब हो जाए तो मैं पानी से या सापगों से स्कीन आ फेस्वा लॉच करते थे आफ़े से क्या होता फ्रैंस, उपर से स्कीन साफ हो जाती है लेकिन अंदर से यह स्कीन ठीक्ड दा पटाती है, और हम लेडिज में हम रसाञी में जब खाना बनाती है, तो उसका जो आइल होता है वह भी हमारी स्कीन पर कहीं न कहीं जम जाता है तो उसको भी बहुत अच्छी से रिमूफ करता है यह इस तरह से आपको उसको यूज करना है अब मैं इसको आपको किलीन करके भी दिखाती हूं आगर आप टीसु पेर है तो उससे भी क्लीन कर सकते हैं कॉटन से भी यूज कर सकते हो या नौबरल वाटर से भी आप क्लीन कर सकते हो बहुत अच्छी से इसने मेरी स्कीन विदम क्लियर कर दिया है बहुत अच्छा सॉफ्ट मुझे फील हो रहा है आप ज़रूर इसको यूज करें अगर हमारी स्कीन पर बहुत ज़्यादा पिंपल्स हैं बहुत ज़्यादा डैट स्कीन हो गई है हमारी तो हम इसको रोज भी यूज कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं किया है रात में सोने से पहले हमें अपनी स्कीन को क्लीन करना है अच्छे से इसको मसाज करके हमें सोना है तो प्रेंस बहुत अच्छा है एक वार अप सको जरूरी उच करें बहुत पसंद आएगा और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें फ्रेंज और बहुत जल्दी एक और वीडियो के साथ मैं आपके सामने होंगी थैंक यू विखियो वेल्थ